Hello student, welcome back. In today we are discussing about fractions number. We had discussed in previous videos about additions of fractions number and subtractions of fractions number. I hope that you would be enjoying in previous videos and also your concept would be improved in last video. So let us begin. We start today's lecture, that is multiplications of fractions number. So first, how we will calculate fractions number in multiplications form? So example, A by B multiplications with C by D, then how we will solve? Firstly, that is A numerator side, B denominator side, C न्यूमरेटर साइड एंड डी डिनोमिनेटर साइड. हमने पुरानी क्लास में यानी इन लास्ट वीडियो वी डिस्कस अबाउट हाउ वी आइडेंटिफाई फ्रैक्शंस नंबर. हम कैसे फ्रैक्शंस नंबर को पहचानेंगे? तो उसका हमने क्या देखा था कि यदि इफ एनी नंबर फाउंड इन न्यूमरेटर डिवाइड बाय डिनोमिनेटर फॉर्म, देन वी से दैट those numbers belongs to fractions number. Just example, 3 by 4, 5 by 6, 7 by 8, such kind of number would be belongs to fractions number. So we talk about multiplications of fractions number. So in multiplications, in numerator side, we just multiplications with numerator, that is A into C, that is A into C, and divide denominator side multiplications with denominator number. Numerator numbers multiplications with each other and denominator numbers multiplications with each other. So we discuss some example. That is first example, 1 by 2 into 3 by 4 into 3 by 4. So how we will calculate? Firstly, that is 1 numerator form and 3 also numerator form. So 1 as it is, 3 as it is, multiplication sign, 1 into 3. Similar, 2 as it is, 4 as it is, and multiplication sign. तो हमने यहाँ पे क्या किया हमने यहाँ पे, तो सिर्फ ओनली मल्टीप्लीकेशंस ऑफ ऑल न्यूमरेटर नंबर्स, मल्टीप्लीकेशंस ऑफ ऑल डिनोमिनेटर नंबर एज इट इज. सो 1 इंटू 3 डैट इज 3, 2 इंटू 4 डैट इज 8, सो डैट इज आवर आंसर. So similar, 3 by 4 multiplications with 5 by 2. So multiplication, that is 3, that is 5 multiplied with each other. So similar in denominator form also, 4 multiplications with 2. So 5 3 is 15 and 4 2 is 8. So that is our answer. Is this clear to student? Only numerator multiplications, denominator multiplications, numerator multiplications, denominator multiplications. चलिए कुछ problem और try करते हैं. So next example, 1 by 2 multiplications with 2 by 3. So here 1 into 2, 2 into 3. Okay, 1 into 2, 2 into 3. So 2 into 1, that is 2, 2 into 3, that is 6. Okay student, 2 by 6. Ab 2 by 6 ka matlab kya hua? 2 into 1 and 2 into 3. Yahi hota hai. When we factorize of 2 and 6, then that is the form of factorizations, 2 and 6. So here 2, here 2, so 2 common, that's why we cancel out. So remaining 1 by 3, so that is our answer.
यहाँ पे एक बात ध्यान में आ रही है कि दोनों में कॉमन है, दोनों में एक ही नंबर से डिवाइड होता है, तो मैं इजीली उसको रिमूव कर सकता हूँ या मैं यहाँ से भी रिमूव कर सकता हूँ। देखो यहाँ पे 1 इंटू 2, 2 इंटू 3, सो हियर टू, सो 2 2 कैंसल आउट, रिमेनिंग 1/3। दैट्स दैट्स द वे, राइट। सिमिलर, सो 5 इंटू 7, 6 इंटू 3, 7 5 जा 35, 6 3 जा 18। सो दोनों में कोई कॉमन है यहाँ पे? 35 एंड 18 में कोई कॉमन नहीं है, सो दैट इज आवर लास्ट आंसर। सो इज दिस क्लियर टू ऑल प्रॉब्लम्स, टू एवरीवन? मुझे नहीं लगता, आई डोंट फील यू नेवर अंडरस्टैंड सच प्रॉब्लम। मुझे नहीं लगता कि आपको ये समझ में नहीं आए होंगे। अगर किसी को नहीं आए होंगे तो कृपया करके अपना व्यूज़ कमेंट सेक्शन बॉक्स में लिखे कि सर मुझे नहीं समझा। चले अब हम कुछ प्रॉब्लम और ट्राई करते। सो नेक्स्ट एग्जाम्पल, 5/7 मल्टीप्लीकेशंस विथ 2/3। सो फर्स्ट 5 मल्टीप्लीकेशंस विथ 2, 7 मल्टीप्लीकेशंस विथ 3। हियर 5 मल्टीप्लीकेशंस विथ 2, 7 मल्टीप्लीकेशंस विथ 3। 5 2 जा 10 एंड 7 3 जा 21। सो 10 डिवाइड बाय 21, दिस इज आवर लास्ट आंसर। ओके, सो नेक्स्ट, फिर से अगेन, 2 इंटू 4, 5 इंटू 7, क्या इन दोनों में कोई कॉमन है? नहीं है। सो एज इट इज 4 2 जा 8, 5 7 जा 35, दिस इज लास्ट आंसर। नेक्स्ट, 5 3 जा 15, 7 4 जा 28। अब इसमें देखो, 15 और 28 में भी कोई कॉमन नंबर नहीं है, सो दैट्स व्हाई एज इट इज। अब इन प्रॉब्लम में कोई आपको डाउट है? स्टूडेंट, ये मेरा चैनल नहीं है, ये आपका चैनल है। आपको अगर नहीं समझ में आ रहा तो ज़रूर लिखे, मैं आपको स्पेसिफिक मैं आपको लिंक भेजूंगा या फिर मैं आपको पर्टिकुलरली आपको ऑनलाइन पढ़ाऊंगा अगर आपको नहीं समझ में आ रहा तो। ये आपका चैनल है, इतना समझ लीजिए। अगर इसमें से आपको डाउट क्लियर नहीं हो रहा है तो मुझे ज़रूर बताइए, मैं आपको ऑनलाइन सेशन एक बार कंडक्ट करवा दूंगा। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं। सो नाइन्थ एग्जाम्पल, 3/9 मल्टीप्लीकेशंस विथ 5/10। सो 3 एज इट इज, 5 एज इट इज, 9 10। अब स्टूडेंट यहाँ पे क्या दिखाई दे रहा है कि यहाँ पे 3 है, यहाँ पे 9 है। सो 3 के टेबल में तो 9 आता है, सो क्या मैं यहाँ से कैंसिल कर सकता हूँ? बिल्कुल, 3 1 जा 3, 3 3 जा 9। देखो कैसे किया, 3 1 जा 3, 3 3 जा 9। सो यहाँ पे 1 बचा, यहाँ पे 3 बचा। अब यहाँ पे देखिए, 5 एंड 10 में कोई कॉमन है क्या? 5 1 जा 5, 5 2 जा 10। सो हियर 1/2 एंड 1/3। कितना सिंपल है, 3/9, 5/10। सो 1/3 मल्टीप्लाई विथ 1/2, सो 1 इंटू 1 डैट इज 1 एंड 3 इंटू 2 डैट इज 6। सो दिस इज आवर आंसर। अब कोई बच्चा होगा, सर मुझे ये नहीं समझ में आया, तो कोई प्रॉब्लम नहीं है स्टूडेंट, तो इसको एज इट इज लिखे, 3 मल्टीप्लीकेशंस विथ 5, 9 मल्टीप्लीकेशंस विथ 10। ओके, कोई प्रॉब्लम नहीं है। 5 3 जा 15
एंड 10 9 90। चलिए कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो 15 एंड 9, तो डेफिनेटली ये 15 के टेबल में आ रहा है। 15 इंटू 15 एंड 15 6 90। सो 15 15 कैंसल आउट, रिमेनिंग 1/6। अब किसी स्टूडेंट को ये स्टेप अच्छी हो, लेकिन उसके लिए उसको 15 का टेबल आना जरूरी है। यदि आपको टेबल्स अच्छे से याद हो, इफ यू रिमेंबर ऑल द टेबल्स फ्रॉम 1 to 20 or 1 to 25, देन यू विल इजीली सॉल्व विदाउट एनी हेसिटेशंस, राइट? अदरवाइज ये वाला ही आप फॉलो कीजिए तो बेटर है। चलिए नेक्स्ट एग्जांपल, दैट इज 9 एग्जांपल। सो 10 / 11, सो 10 multiplications with 7, 11 multiplications with 5। सो स्टूडेंट क्या दिखाई दे रहा है, देखो यहाँ पे 5 है, यहाँ पे 10 है, और 5 के टेबल में 10 आता है, 5 के टेबल में 10 आता है, तो हम यहाँ पे क्या करेंगे, सिंपल डिवाइड करेंगे। सो 5 1 5 एंड 5 2 10, है कि नहीं? 5 1 5 5 2 10, सो 2 as it is 7 as it is 11 as it is and 1 as it is, 7 2 14 11 1 11, so 14/11 is the right answer। किसको नहीं समझ में आया? 5 के टेबल में 10 आता था, आता है, then we divide on both side, so 5 1 5 5 2 10। चलिए आपको ऐसा नहीं समझ में, मैं आपको फिर से बताता हूँ। ये देखिए यहाँ पे कितना है 10, यहाँ कितना है 7, यहाँ कितना है 11 और यहाँ कितना है 5। क्या इसमें 10 को फैक्टराइज कर सकते हो? बिल्कुल कर सकते हो। 5 2 10, हाँ या ना? 5 2 10 होगा कि नहीं होगा? बिल्कुल होगा। एंड 7 as it is, सो 11 का कोई फैक्टराइजेशन नहीं निकलेगा और 5 as it is, अब तो क्लियर है। अब यहाँ से देखो 5 and 5 कैंसल आउट, सो 2 into 7 and 11 into 1, दैट इज 14/11। अब क्लियर है? आप ऐसे भी फैक्टराइज कर सकते हो, नहीं तो डायरेक्ट यूज करो इस स्टेप से, ओके? अब इस प्रॉब्लम को देखिए, 3/9 and 27/24, सो कैसे सॉल्व करेंगे? सो 3 into 27, 9 into 24। पहले पहला बच्चा क्या करेगा? सर यहाँ पे 3/9 है ना, और यहाँ पे 27/9 है, तो मैं यहाँ पे क्या करता हूँ, 3 1 3 3 3 9, बिल्कुल एब्सोल्युटली राइट। सो 3 into 24, कोई प्रॉब्लम नहीं है। फिर से देखेगा, सर यहाँ पर 27 है, यहाँ पर 3 है ना, तो 3 के टेबल में 27 आता है, सो 3 1 3 3 9 27, इज दिस क्लियर कि नहीं? यहाँ पर सही है की बात है कि नहीं? 3 के टेबल में 27 आता है और 3 9 27, सो रिमेनिंग 1 into 9 and 1 into 24। अब यहाँ पे देखिए 9 और 24 में कोई नंबर है क्या कॉमन? नहीं है, तो इसे एज इट इज रहने देते हैं। सो 9/24, ठीक है? चले तो ये हो गया आपका आंसर। चलो और एक वे देखते हैं। सो 3 into 27/9 multiplications with 24, ठीक है? अब कोई स्टूडेंट यहाँ पे क्या करेगा? सर यहाँ पे 27 है, यहाँ पे 9 है, तो यहाँ पे क्या हो जाएगा, 9 1 9 9 3 27, ऐसा भी हो सकता है। तो यहाँ पे 3 into 3, देखो यहाँ पे 3 है ना, इसलिए 3 आया। यहाँ पे 1 into 24, और कोई बच्चा क्या बोलेगा, सर यहाँ पे 3 है, यहाँ पे 24 है, सो 3 और 8 के टेबल में आता है, सो 3 1 नहीं समझ में आया? ऐसे देखिए
3 multiplications with 3, 1 into as it is 24, 3 into 8, 3 into 8, so 3, 3 cancel out. So, यहाँ पे कितना बचा 3 into 3 divided by 8 and this is last answer. ओहो स्टूडेंट यहाँ पे हमने मिस्टेक कर दी. यहाँ पे भी 3 3 is 9 and 3 8 are 24. So, 3 3 cancel. So, remaining 3 by 8. ये हमारा आंसर हो गया. ठीक है चलिए और एक वे है, ये एक और में डाली है, आपको जो अच्छा लगता है उससे कीजिए. सो यहाँ पे 3 इंटू 27, 9 इंटू 24, यही हमारा प्रॉब्लम है ना. चलो इसको देखिए, क्या मैं इसे ब्रेक कर सकता हूँ 27 को? बिल्कुल कर सकता हूँ. 9 3 जा 27, क्या मैं ऐसे इसको फैक्टराइजेशन कर सकता हूँ? 9 इंटू थ्री डेट इज 27. इस 9 को फैक्टराइज कर सकता हूँ? बिल्कुल. 3 3 जा 9 है या नहीं है? 3 3 जा 9. और इस 24 को 3 8 जा 24 ऐसे कर सकता हूँ या नहीं? बिल्कुल कर सकता हूँ. 9 को 3 3 जा एंड 24 को 3 8 जा कर सकता हो कि नहीं कर सकता हो? बिल्कुल कर सकता हो, तो मैंने यहाँ पुट किया. अब यहाँ से देखिए क्या क्या कैंसिल हो सकते हैं. 3 3 कैंसल, 3 3 कैंसल, यहाँ पे 9 और यहाँ पे कुछ नहीं बचा, कोई रिमेनिंग नहीं है. और यहाँ पे कितना है? 3 इंटू 8, यही है. अगेन सर यहाँ पे 3 1 जा 3 और 3 3 जा 9, सो यहाँ पे 3 by 8, सो डैट इज आवर आंसर. ऐसे भी सॉल्व कर सकते हो. तो मैं यहाँ पे एक्सपेक्ट करता हूँ कि आपको मल्टीप्लीकेशन ऑफ फ्रैक्शंस नंबर समझ में आया होगा. आई एक्सपेक्ट दैट फ्रॉम यू योर साइड यू वुड बी अंडरस्टैंड वेरी वेल. And you, and now you have to practice some problem. And I will give you some practice in the at the end of the videos. Okay, don't worry. So now we move on next topic, that is division of fractions number. Divisions of fractions number. If you have any problem in multiplications of fractions number, then you tell me in the form of write in comment sections box. Okay, so we move divisions of fractions number. So similar, A by B divide C by D, then how we will solve. So firstly A by B, so A aise nahi samjhega aapko, aise samjhe. So A by B as it is, okay, no problem. C by D, so यहाँ पे A by B as it is, so multiplication sign convert in, sorry, division sign convert into multiplications, and C by D convert into its reciprocal of itself, that is D by C. क्या किया स्टूडेंट ने यहाँ पे? A by B as it is, division convert into multiplications, C by D we take reciprocal by C by D. Okay, इस number का हमने reciprocal लिया, इसको as it is और division को किया multiplication. अब इसको हम करते हैं एग्जाम्पल से डिस्कस. सो एग्जाम्पल नंबर फर्स्ट, 1/3 डिवाइड 1/2. सो 1/3 एज इट इज, 1/3 एज इट इज, डिवीजन साइन कन्वर्ट इनटू मल्टीप्लिकेशंस. ओके,
and 1/2 reciprocal, that is 2 ऊपर में और 1 नीचे में, ये हो गया इसका reciprocal. क्या हो गया, 1 जो था वो नीचे आएगा और जो नीचे वाला था ऊपर जाएगा, नीचे वाला ऊपर, ऊपर वाला नीचे. अब यहाँ पे देखिए, ये तो हो गया मल्टीप्लिकेशन फॉर्म में. सो 1 into 2 and 3 into 1, so 2 and 3. Is this clear? चलो कोई प्रॉब्लम नहीं, नहीं समझा कोई प्रॉब्लम नहीं, इस पे देखिए. सो फर्स्ट टर्म एज इट इज, दैट इज 3/2 एज इट इज, डिविजन्स कन्वर्ट इन टू मल्टीप्लीकेशंस एंड 1/2 कन्वर्ट बाय रेसिप्रोकल इट्सेल्फ. सो 1 ऊपर में था नीचे आ गया, 2 नीचे था ऊपर आ गया. इज दिस क्लियर टू एवरीवन? सो 3 into 2, 2 into 1, सो यहाँ से 2 कैंसल. सो रिमेनिंग 3 बाय 1. समझ में आया? और 3/1 का मतलब कितना हुआ, दैट इज 3. और 3/1 का मतलब क्या हुआ, 3. सो थर्ड एग्जाम्पल, 1/4 एज इट इज, नो प्रॉब्लम. 1/4 एज इट इज, डिविजन साइन कन्वर्ट इनटू मल्टीप्लिकेशंस एंड 1/2. 1 देखो यहाँ पे 1 ऊपर में तो यहाँ नीचे जाएगा और जो नीचे वाला है वो ऊपर आएगा. सो दैट इज 1 multiplication with 2 एंड 4 multiplication with 1. सो यहाँ पे क्या आएगा, 2 and 4. सो 2 2 ज़ 1 एंड 2 2 ज़ 4, 2 1 ज़ 2 2 ज़ 2 1 ज़ 2 2 ज़. सो 1/2 इज द राइट आंसर. इज दिस क्लियर टू एवरी वन स्टूडेंट? अब यहाँ पे कोई प्रॉब्लम नहीं जाना चाहिए, यहाँ तक क्लियर है? सपोज हो सकता है कुछ स्टूडेंट का प्रॉब्लम है, तो मैं और एग्जाम्पल लेता हूँ. सो एग्जाम्पल नंबर 4. सो 1/20 / 1/4. सो 1/20 एज इट इज, डिविजन्स कन्वर्ट इनटू मल्टीप्लीकेशंस. यहाँ पे 1 न्यूमरेटर में, सो दैट इज डिवीजन में, डिनोमिनेटर में 4, डिनोमिनेटर में दैट इज न्यूमरेटर में. सो 1 into 4 and 20 into 1. सो 4 1 ज़ 4, 4 5 ज़ 20. सो 1 into 1 and 5 into 1, सो 1 divided by 5. ओके, नेक्स्ट प्रॉब्लम. सो 5 divided by 27, डिविजन्स कन्वर्ट इनटू मल्टीप्लीकेशंस. यहाँ पे इसका हो जाएगा रेसिप्रोकल, दैट इज 3 ऊपर और 4 नीचे. अगर इसे अच्छे से लेके 5 into 3, 27 into 4, देन 3 1 ज़ 3, 3 9 ज़ 27. सो 5 multiplications with 1 and 9 multiplications with 4, 5 1 ज़ 5, 9 4 ज़ 36. दिस इज द आंसर. अब कोई प्रॉब्लम? अब तो कोई प्रॉब्लम नहीं होना चाहिए. एट द टाइम यू शुड नॉट हैव एनी प्रॉब्लम, राइट? सो एग्जाम्पल नंबर 6, दैट इज 7/40 एज इट इज, डिविजन्स कन्वर्ट इनटू मल्टीप्लिकेशन साइन and those numbers reciprocal, that is 5/24. अब कोई बच्चा ये ना पूछे, सर ये इसका हमने वो ऐसा क्यों किया,
स्टूडेंट कुछ रूल्स होते हैं कुछ प्रॉब्लम को सॉल्व करने के, कुछ रूल्स होते हैं प्रॉब्लम को सॉल्व करने के। तो एक उसी का एक वे है, वे एक मार्ग है कि हम इस मार्ग से हम इस डिवीजन को सॉल्व करते हैं। तो कैसे आया, तो ये एक रूल है, इस रूल से हम कर सकते हैं। सो अब यहाँ पे देखिए, मैं इसको सिंप्लीफिकेशन करता हूँ। देखिए, सेवन एज इट इज़, फाइव एज इट इज़, ओके। क्या इस 40 को ब्रेक कर सकते हो? बिल्कुल। 8 5 40, हाँ या ना? 8 5 40, ओके। हियर मल्टीप्लीकेशन, यहाँ पे देखो 24 को मैं क्या मैं फ्रैक्टराइज कर सकता हूँ? बिल्कुल। 6 4 24, कोई प्रॉब्लम आपको? सो 5 5 कैंसल आउट, ऊपर में 7, नीचे देखिए 7 6 4। अब इस 7 में कोई कॉमन है? बिल्कुल नहीं है। तो आप इसको एज इट इज़ रहने दीजिए, इसको एज इट इज़ रहने दीजिए। अगर आपको लगता है कैलकुलेट करना चाहिए तो कर देता हूँ। 8 6 48 मल्टीप्लीकेशन विथ 4, सो 7 एज इट इज़। 8 4 32, रिमेनिंग 3, 4 4 16, डेट इज़ 192। सो 192, 7 / 192 इज द राइट आंसर। इज दिस क्लियर? चलिए वी मूव नेक्स्ट प्रॉब्लम। सो 12 by 70 एज इट इज, डिविजन्स कन्वर्ट इन टू मल्टीप्लीकेशंस एंड दोज नंबर्स वी टेक ऑलवेज रेसिप्रोकल बाय इट्सेल्फ, दैट इज 14 by 9। अब इसे देखिए, क्या इस 12 को मैं फैक्टराइज कर सकता हूँ? बिल्कुल। 4 3 12, राइट। क्या इस 14 को कर सकता हूँ? बिल्कुल। 7 2 14, हाँ या ना? इस 12 को 4 3 इस 14 को 7 2 मैं कन्वर्ट कर सकता हूँ? बिल्कुल कर सकता हूँ। यहाँ देखिए 70, सो 7 × 10, 7 × 10 डेट इज 70, एंड हियर 9, सो 3 × 3, कितना सिंपल है, 3 × 3। सो यहाँ से 3 कैंसल, यहाँ से 7 कैंसल, यहाँ पे 2 1 2 2 5 10, 2 1 2 2 5 10, तो क्या क्या बचा? डेट इज 4 बचा और यहाँ पे 1 बचा। सो 4 मल्टीप्लीकेशन विथ 1, यहाँ पे 5 रिमेनिंग, यहाँ पे 3 रिमेनिंग, सो 5 × 3, सो 4 1 4 एंड 5 3 15, सो दिस इज द राइट आंसर। चलिए अब यहाँ पे देखिए, एक अल्टरनेट वे भी हो सकता है कि कोई स्टूडेंट थोड़ा डिफरेंट टाइप से सोचता हो, यानी सम स्टूडेंट्स हैव थिंकिंग ऑन डिफरेंट वे। तो वो क्या कर सकता है? सर यहाँ पे 9 है, यहाँ पे 4 है, यहाँ पे 12 है, सो 3 के टेबल में आते हैं, 3 3 9 एंड 3 4 12, आता है कि नहीं आता? बिल्कुल आता है। उसने डायरेक्ट डिवाइड कर रहा है, 3 3 9, 3 4 12। यहाँ पे देखिए 14 1 14, 14 5 70, सो यहाँ पे 4, यहाँ पे 1, यहाँ पे 5, यहाँ पे 3, सो 4 1 4 एंड 5 3 15, सो 4 by 15। ऐसा भी कोई स्टूडेंट कर सकता है डायरेक्ट, कोई प्रॉब्लम नहीं है। सो मुझे यहाँ पे लगता है कि इतना रहने देना चाहिए, राइट ना? हमने आज एंड इन टुडे वी आर डिस्कस्ड मल्टीप्लीकेशंस ऑफ फ्रैक्शंस नंबर एज वेल एज डिविजन्स नंबर, डिविजन ऑफ फ्रैक्शंस नंबर, एंड आई होप दैट यू
understand very well. If you have faced any challenges, so please write in comment sections box, and such problems belongs to your homework. यहाँ पे देयर आर 15 प्रॉब्लम्स इन इंक्लूडिंग मल्टीप्लीकेशन ऑफ फ्रैक्शंस नंबर्स एंड डिविजन्स ऑफ फ्रैक्शंस नंबर्स ऑल्सो एडिशंस ऑफ फ्रैक्शंस नंबर्स राइट. सो यहाँ पे मैं अपना क्लास को एंड करता हूँ. वी विल मीट ऑन नेक्स्ट वीडियो विथ न्यू टॉपिक एंड डू लाइक शेयर एंड कमेंट प्लीज. Thank you, student. Bye-bye.